प्रचंड, बोल मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की तुम गुहार दो। 2019 के मूड में हम लोग आ चुके हैं, बगैर जात, बगैर धर्म मजहब और बगैर पैसे के जमात और विचारों की राजनीति के साथ हम आगे बढ़ेंगे। अगस्त के महीने से हम मोटरसाइकिल के माध्यम से हम हर घर तक पहुंचना चाहते हैं। इस 70 साल और 40 सालों में हमारा युवा कहाँ है, रोजगार कहाँ है, इंफ्रास्ट्रक्चर कहाँ है? हमारे पास फैक्ट्री नहीं है, हम सबसे ज्यादा मैन पावर है और हम दुनिया से भीख मांगते हैं। क्यों सब बिहार का इस्तेमाल करता है, ठगता है? इसलिए हम चाहते हैं कि आप तक इस बात को बताएं कि किसने बिहार को लूटा, किसने बांटा।